ओहो देखो बच्चों। अरे वाह। देखो बच्चों, यहाँ तो एक ट्रैक्टर खड़ा है। फार्म ट्रक ट्रैक्टर, रेड कलर का। अरे वाह। और देखो, इसी के पास में एक और ट्रैक्टर बच्चों, सोनालिका, ग्रीन कलर का। अरे वाह। और इसी के पास में तो देखो बच्चों, एक और ट्रैक्टर, पावर ट्रक। अरे वाह। देखो बच्चों, पावर ट्रक ट्रैक्टर। और देखो उसी के पास में जॉन डियर ट्रैक्टर। अरे वाह। और देखो बच्चों, आइसर। अरे तुम यहाँ पर खड़े क्यों हो? तुमको जहाँ जाना है जाते क्यों नहीं हो? अरे बच्चों देखो, ये कैसे चले जाएंगे? इनका ट्रॉली तो गड्ढे में पड़ा है। देखो। ओह नो। देखो बच्चों, ये भी। और देखो ये भी। और उधर भी। अरे बच्चों, इनका सभी का ट्रॉली तो गड्ढे में पड़ा हुआ है। ये ट्रैक्टर तभी नहीं जा रही बच्चों। देखो, ये तो बच्चों गड्ढे में पड़ा है ना ट्रॉली। अरे फावले बच्चों, ये मिट्टी लेने के लिए आए थे और देखो इनकी ट्रॉलियां गड्ढे में ही गिर गई, इसीलिए ये नहीं जा पाए। चलो बच्चों, इनको हमको जल्दी से फटाफट से बाहर निकालना होगा, ट्रॉलियों को। पहले बच्चों हम फार्म ट्रक का ट्रॉली निकालेंगे बाहर। ये देखो, बहुत बढ़िया। और बच्चों, फार्म ट्रक ट्रैक्टर में हम मिट्टी भरेंगे गड्ढे से। ये देखो, ये भर दिया बच्चों हमने मिट्टी को। अरे वाह। वो भी बच्चों देखो गड्ढे से। बहुत बढ़िया। अरे जाओ ट्रैक्टर, फार्म ट्रक ट्रैक्टर, तुम अपना मिट्टी को लेकर के चले जाओ। बहुत बढ़िया बच्चों, एक ट्रैक्टर तो गया मिट्टी को लेकर के। अब किसका बारी है? अरे बच्चों देखो, सोनालिका ट्रैक्टर का बारी आता है। चलो चलो, तुम भी बाहर आ जाओ ट्रैक्टर की ट्रॉली। बहुत बढ़िया। और जोड़ भी दिया बच्चों। चलो गड्ढे से मिट्टी भर देंगे बच्चों, ट्रॉली में इसी गड्ढे से मिट्टी भरेंगे। बहुत बढ़िया। ये देखो, ये ट्रॉली भी भर गया बच्चों। जाओ ट्रैक्टर, सोनालिका ट्रैक्टर, तुम भी जाओ अपना मिट्टी को लेकर के। अरे वाह, बहुत बढ़िया बच्चों, सोनालिका ट्रैक्टर भी अपना मिट्टी और ट्रॉली को लेकर चला गया। बच्चों अब तो देखो, पावर ट्रक ट्रैक्टर का बारी है। चलो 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 चलो। अरे बहुत बढ़िया। ये देखो, इसका ट्रॉली भी निकालते हैं बच्चों गड्ढे से बाहर। ये देखो, और इसमें बच्चों मिट्टी भरेंगे। ओहो बहुत बढ़िया। भरती जाएंगे बच्चों अच्छे से। ये देखो। ओहो वाह। ये भर दिया बच्चों देखो मिट्टी को। बहुत बढ़िया। अरे अरे जाओ ट्रैक्टर, पावर ट्रक ट्रैक्टर, तुम भी जाओ, अपना मिट्टी को लेकर अच्छे से चले जाओ। बहुत बढ़िया बच्चों, एक और ट्रैक्टर गया। अब तो देखो बच्चों, जॉन डियर ट्रैक्टर का बारी आ गया। चलो चलो जॉन डियर ट्रैक्टर, तुम भी जल्दी से आ जाओ, तुम्हारा भी ट्रॉली हमको यहाँ गड्ढे से बाहर निकालना है। ये देखो। अरे बहुत बढ़िया। और ट्रॉली देखो बच्चों, हमने जोड़ दिया ट्रैक्टर के साथ में। और गड्ढे से मिट्टी भी भरेंगे बच्चों। ये देखो। और भरेंगे बच्चों। ये देखो, ट्रॉली तो बच्चों भर गया मिट्टी से अच्छे से। जाओ जॉन डियर ट्रैक्टर, तुम भी अपना मिट्टी को लेकर जाओ। ओह वाह, गया बच्चों एक और ट्रैक्टर। अब तो देखो, आइसर ट्रैक्टर है बच्चों, इसका ट्रॉली गड्ढे से बाहर निकालते हैं बच्चों जल्दी से। ये देखो, इसका ट्रॉली को भी निकालेंगे बच्चों। ये देखो, ये निकाल दिया ट्रॉली को गड्ढे से बाहर। और इसी गड्ढे से बच्चों हम ट्रॉली में मिट्टी भरेंगे। ये देखो, और भरेंगे बच्चों। वाह, ये देखो, ये भर गया बच्चों मिट्टी। जाओ आइसर ट्रैक्टर, तुम भी जाओ मिट्टी को लेकर। बहुत बढ़िया।
देखो बच्चों, ट्रॉलियां गड्ढे में गिर गई थीं। उन सबकी हमने हेल्प करके मिट्टी भेजा। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।